नमस्कार, ब्रह्म ज्ञान यूट्यूब चैनल में आप सबका स्वागत है। इस वीडियो में आपको घुटनों में से आने वाली कट कट की आवाज़ का उपाय बता रहा हूँ। मित्रों, कभी कभी हमारे घुटनों में से कट कट की आवाज़ आती है। इसका मुख्य कारण घुटनों के जोड़ों के बीच में कार्टिलेज का घिसना, हड्डियों में ग्रीसिंग खत्म हो जाना और घुटनों की हड्डियों के बीच में दूषित वायु, हवा के गुब्बारे बनते हैं। वो जब फूटते हैं तो कट कट की आवाज़ आती है और ये फरियाद लंबे समय तक रहने से आर्थराइटिस की बीमारी होती है और घुटनों में दर्द और सूजन शुरू होती है। आइए जानते हैं घुटनों के बीच से आने वाली कट कट की आवाज़ को दूर करने के उपाय। घुटनों में से आने वाली कट कट की आवाज़ को दूर करने के लिए मेथी दाना श्रेष्ठ औषध है। मेथी दानों में वायुनाशक गुण है। रोज आप रात को 1 चम्मच मेथी दानों को भिगो कर रखिए और सुबह में पानी को छानकर मेथी दानों को चबा चबा कर खाइए और वो पानी ऊपर से पी लीजिए। इससे घुटनों में से आने वाली कट कट की आवाज़ से मुक्ति मिलती है और दर्द में भी फायदा होता है। इसके साथ आप भुने हुए चने और गुड़ का नियमित सेवन कीजिए। इससे भी घुटनों में से आने वाली कट कट की आवाज़ से मुक्ति मिलती है। हड्डियों के लिए दूध ये श्रेष्ठ औषध है, क्योंकि दूध के अंदर भरपूर मात्रा में कैल्शियम होता है जो हमारी हड्डियों को मजबूती प्रदान करता है। इसलिए नियमित रात को सोते टाइम हल्दी वाला 1 गिलास गुनगुना दूध पीने से हमारे घुटनों में से आने वाली कट कट की आवाज़ दूर होती है। आप नियमित इन उपायों को करके घुटनों में से आने वाले कट कट की आवाज़ से छुटकारा पा सकते हो। इसके साथ साथ हड्डियों को मजबूत बना सकते हो और घुटनों में से होने वाले दर्द को दूर कर सकते हो। मित्रों, आशा करता हूँ कि मेरा ये वीडियो आप सभी को पसंद आया होगा। अगर मेरा वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक और शेयर करना और ऐसे ही नए नए योग, एक्यूप्रेशर और आयुर्वेद के वीडियो को देखने के लिए मेरी यूट्यूब चैनल ब्रह्म ज्ञान को सब्सक्राइब करना। नमस्कार, स्वस्थ रहो, मस्त रहो, निरोगी रहो।